सुरेश एक गरीब लड़का होता है जो लोगों के घरों में काम करता है और जो भी पैसे उसे मिलते हैं वो बिल्लियों को खाना खिला देता है। इसलिए उसके पास बहुत सारी बिल्लियां जमा हो जाती हैं। एक दिन सुरेश की सौतेली माँ उससे कहती है, इन बिल्लियों को कहीं दूर छोड़ा वरना तुम घर छोड़कर चले जाओ। सुरेश बिल्लियों को छोड़ने के बजाय खुद घर छोड़ देता है और सारी बिल्लियों को लेकर जंगल में चला जाता है। एक दिन वो बिल्लियां उसे पुराने दरख्त की खोह में ले जाती हैं। उस दरख्त की खोह में क्या था ये जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन इससे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। देखते हैं आज कितने लोग कमेंट्स में अपने मम्मी पापा के लिए आई लव यू लिखते हैं। इस दरख्त की खोह में सोने के सिक्के पड़े होते हैं जिन्हें बेचकर सुरेश बहुत अमीर हो जाता है।